हाँ, और एक बात मैं बोलूँगी, वहाँ 2 कैंडिडेट्स ने सेम आंसर किया था। मैम ने पूछा था कि व्हाट ब्रिंग्स यू हियर? इसका सिंपल सा मीनिंग ये होता है कि मैम आपसे पूछना चाहती है कि आप केबिन क्रू क्यों बनना चाहते हो? आप ये इंटरव्यू देने क्यों आए हो? देना था, लेकिन उन्होंने एक गलत आंसर दे दिया, दैट इट्स माय ड्रीम जॉब। उन्होंने ये 3 शब्द बोले, इट्स माय ड्रीम जॉब, और 2 कैंडिडेट्स ने ये सेम किया। इतने फ्लुएंट स्पीकर, इतनी प्रोफेशनल, इतनी अच्छी तरीके से उन सब ने आंसर दिया। इस बार मुझे तो लगा अब तो 10 के 10 सेलेक्ट होने वाली हैं। इस बार पहली बार मुझे फ़ील हुआ अब तो सबके सब सेलेक्ट होने वाले हैं। और सीरियसली, और मैम ने हमें शॉक कर दिया ये बोलकर कि नो वन हैज़ बीन सेलेक्टेड फॉर द वर्चुअल राउंड, एंड वी ऑल वर वेरी शॉक्ड।